नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आरआरबी एनटीपीसी अभ्यर्थी के लिए बहुत बड़ी अपडेट आ गया है। जी हाँ दोस्तों, आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट में आरआरबी एनटीपीसी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट री एग्जाम को लेकर यहाँ पे नोटिस जारी कर दिया है। जो एग्जाम आपका 12/8/2022 के शिफ्ट 1 का एग्जाम जो पोस्टपोन कर दिया गया था कुछ टेक्निकल रीजन की वजह से, उसका री एग्जाम का डेट यहाँ पे घोषित कर दिया है। तो इस वीडियो में हम आपको पूरा डिटेल से बताएंगे जो भी यहाँ पे अपडेट आया है आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट में। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। और अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई देगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए कि मैं जैसे ही नया वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन पे हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर आप टेलीग्राम चैनल पे और टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप में आरआरबी रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है सबसे पहले आपको टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट मिल जाएगा। दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं अभी आरआरबी चेन्नई की ऑफिशियल वेबसाइट में हूँ। जैसे आप आरआरबी चेन्नई की ऑफिशियल वेबसाइट में जाएंगे तो आपको यहाँ पे राइट हैंड साइड में यहाँ पे दिखाई देगा नोटिस ऑन री एग्जाम फॉर CBTST हेल्ड ऑन 12/8/2022 शिफ्ट 1। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने दोस्तों एक ऐसा नोटिस यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड CN नंबर 01/2019 फॉर रिक्रूटमेंट ऑफ वेरियस NTPC ग्रेजुएट एंड अंडर ग्रेजुएट पोस्ट। नोटिस ऑन री एग्जाम फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट हेल्ड ऑन 12/8/2022 शिफ्ट 1। The fast shift computer based typing skill test against CA number 01/2019 held on August 12/2022 was cancelled due to technical reason। यानी कि दोस्तों आपका जो एग्जाम 12/8/2022 फास्ट शिफ्ट यहाँ पे कंडक्ट किया गया था वो आपका टेक्निकल रीजन की वजह से यहाँ पे पोस्टपोन कर दिया, कैंसिल कर दिया गया था। द री एग्जाम फॉर कैंडिडेट्स हु अटेंड द फास्ट शिफ्ट कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट अगेंस्ट CA नंबर 01/2019 ऑन 12/8/2022 इज नाउ शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड ऑन 27/8/2022। यानी कि दोस्तों आपका जो री एग्जाम यहाँ पे कंडक्ट किया जाएगा फास्ट शिफ्ट वाला कैंडिडेट को, उसका एग्जाम दोस्तों यहाँ पे 27 अगस्त को कंडक्ट किया जाएगा। द लिंक फॉर व्यूइंग द एग्जाम सिटी डेट एंड डाउनलोडिंग द ट्रैवलिंग अथॉरिटी फॉर SC/ST कैंडिडेट विल बी मेड अवेलेबल ऑन वेबसाइट बाय 19/8/2022 यानी 19 तारीख को आपको जो है यहाँ पे सिटी इंटीमेशन का लिंक यहाँ पे एक्टिवेट कर दिया जाएगा। डाउनलोडिंग ऑफ ई कॉल लेटर विल बी स्टार्ट फ्रॉम 4 डेज प्रायर टू द एग्जाम डेट मेंशन इन द सिटी एंड डेट इंटीमेशन। यानी कि दोस्तों आपका जो सिटी इंटीमेशन आपका जो डाउनलोड है ई कॉल लेटर वो आपका एग्जाम के 4 दिन पहले यहाँ पे आपका एग्जाम 27 है तो आप 23 तारीख को यहाँ पे डाउनलोड कर पाएंगे। कैंडिडेट्स आर एडवाइज टू रेफर ओनली टू द ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ आरआरबी फॉर लेटेस्ट अपडेट ऑन द रिक्रूटमेंट प्रोसेस। प्लीज डू नॉट मिसलीड बाय अनऑथेंटिकेटेड सोर्स। Beware of thoughts who try to misguide candidate with fake promise of appointment for jobs on illegal consideration. RRB selection are based on computer based test and recruitment is based only on the merit of the candidate। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 16/8/2022 के अपडेट दी गई है। तो यहाँ पे दोस्तों जिन सभी कैंडिडेट का एग्जाम यहाँ पे कैंसिल कर दिया गया था 12 तारीख जो आपका कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट था टेक्निकल रीजन की वजह से यहाँ पे दोस्तों उन सभी कैंडिडेट के यहाँ पे दोस्तों है जो डेट है एग्जाम में रीशेड्यूल कर दिया गया। 27 तारीख को आपका एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा और आप जो है 23 तारीख को आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे और 19 तारीख को आप अपना एग्जाम सिटी इंटरव्यू जो आप चेक कर पाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों जो भी अपडेट आया था मैंने आपको बता दूँ। वीडियो अच्छे लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और अगर आप पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ऐसे ही पल पल के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।